अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि छींक आना खुदा की तरफ से हमारे लिए एक नेमत है। उसकी वजह यह है कि जब छींक आती है तो उसके ज़ोर से हवा तेज़ी से नाक के रास्ते हमारे जिस्म से बाहर निकलती है और चूँकि उसकी रफ्तार बहुत तेज़ होती है तो बाहर निकलने वाले ज़र्रात हमारी नाक से काफ़ी दूर जाकर गिरते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हिदायत फरमाई है कि छींक आ जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह कहो और जो शख्स उसे सुने वह यरहमुकल्लाह कहे। छींक आए तो मुंह और नाक पर रुमाल रख लेना चाहिए ताकि बाहर निकलने वाले जरासीम